तो गाइस यही है वो माइक, तो इसको यहाँ से, तो गाइस ये मेरा माइक आ चुका है और ये मेरा माइक हो चुका है रेडी। इसकी क्वालिटी टेस्ट की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। हाँ तो गाइस जैसा कि आप लोगों ने वीडियो देखा माइक का अनबॉक्सिंग का, तो उस माइक का मैंने ये सेटअप कर लिया है हेलमेट में, और हेलमेट सेटअप का वीडियो देखने के लिए कमेंट करें, उसका भी वीडियो ज़रूर लाऊंगा। तो फ़िलहाल आप साउंड की क्लियरिटी भी सुन सकते हैं, कितनी क्लियर साउंड है इसका। और अभी मैं निकल चुका हूँ अपने काम पे। फ़िलहाल बाइक में तेल बहुत ही कम बचा हुआ है, उसमें पेट्रोल डलाना पड़ेगा। तो गाइस देख सकते हो जैसा कि मौसम भी आज बहुत अच्छा है और थोड़ा थोड़ा धूप भी है और थोड़ा थोड़ा हवा भी चल रहा है। तो अभी हम टेस्ट करते हैं अपने माइक को कितने के स्पीड में कैसा साउंड देता है। तो फ़िलहाल मैं चल रहा हूँ 60 की स्पीड में। चलिए थोड़ा सा बढ़ाते हैं और चेक करते हैं कैसा साउंड है। अभी 75 चल रहा है स्पीड, और मैं एवरेज यही स्पीड में चलाता हूँ बाइक, अगर ज़रूरत पड़ता है तो उससे कम ही चलाता हूँ। तो अब चेक कर लो कैसा साउंड है। ये देखिए नज़ारा, कितना अच्छा नज़ारा है। रहा पेट्रोल पंप, अभी फ़िलहाल डलवाते हैं पेट्रोल इसमें। मशीन लगेगा। हाँ तो गाइस अब पेट्रोल डला लिया, टंकी फुल हो गया है और अब चलते हैं आगे। आगे मैं सोच रहा हूँ ब्रिज के ऊपर से थोड़ा सा व्यू आप लोगों को दिखाऊं, कितना अच्छा व्यू आता है। कितना मस्त ये पूरा का पूरा एरिया लखीसराय है। ब्रिज के ऊपर से चेक करो कितना अच्छा है। और ये रहा मेरा बाइक लगा हुआ, और उधर रहा लखीसराय रेलवे स्टेशन। तो अब मैं चलता हूँ। और यहाँ से दो रास्ता जाता है, एक जाता है शेखपुरा की तरफ और एक जाता है हथुदा की तरफ। और यहाँ ये रहा बोर्ड, इधर चला जाएगा लखीसराय और इधर चला जाएगा हथुदा। तो मेरे को इधर जाना है तो चलते हैं हथुदा। तो गाइस कैसा लगा ये मेरे माइक का ऑडियो क्वालिटी टेस्ट वीडियो। अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। बाय।